जय हिंद, वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन दिस यूट्यूब चैनल नेशनल कोबरा कैडेट। वैसे तो आप सभी लोगों के सामने काफ़ी दिन बाद आ रहा हूं। अब क्या करूं, काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल होने की वजह से, और आपके लिए जैसा बोला तो क्वेश्चन पेपर ला दिया। अभी इस चीज़ के रिगार्डिंग बिल्कुल नहीं बात करना है। बात किसके लिए करना है कि आपका 1 दिसंबर से आपका फिजिकल स्टार्ट हो चुका है, और आज कितना है, आज 2 दिसंबर 2021 है। तो इसके रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा मेरे पास कमेंट आ रहा था, मैसेज आ रहा था कि वहाँ पे फिजिकल में क्या हो रहा है। अब एक्चुअली क्या है कि वहाँ पे बच्चे जो गए हैं इतना ज़्यादा बिजी हैं कि वहाँ से थोड़ा उनसे कॉन्टैक्ट करना थोड़ा सा असंभव हो पा रहा है, उनसे ज़्यादा कॉन्टैक्ट नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए थोड़ा सा वहाँ से इन्फॉर्मेशन लेट मिल रहा है। तो मैं सोचा कि जब पूरा हो जाए इकट्ठा उसके बाद ही मैं वीडियो को अपलोड करूं, वीडियो को रिकॉर्ड करूं। लेकिन तो अब आप लोगों का डिमांड है तो हमें करना पड़ेगा। तो उसी के रिलेटेड यह वीडियो होने वाला है। आप वीडियो को अंत तक बने रहिएगा इसके लिए, क्योंकि इसमें मैं थोड़ा थोड़ा कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा। फिर इसके बाद जो सीरीज आने वाली रहेंगी फिर उसमें और इन्फॉर्मेशन जो जो वहाँ सब्जेक्ट मिलेगा उसको दे दूंगा। अब यह तो पॉसिबल नहीं कि मैं अभी हमेशा जाऊँ और अप डाउन करते रहूँ या वहीं पे जब तक रैली चले वो उतने दिन तक रहूँ, नहीं पॉसिबल है। लेकिन तो हाँ, आप लोगों के लिए मैं पूरे जिनका जनवरी फरवरी में जा रहा है, मतलब कि आपका दिसंबर के लास्ट दिसंबर के बाद जिनका भी रैली आएगा, आप लोग जिनका है और इस वीडियो को देख रहे हैं वो तो पहले इस चैनल से जुड़ जाइए। फिर बाद में आपका हो जाएगा तो चले जाइएगा, लेकिन तो तब तक के लिए इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आपको पूरा एकदम एग्जैक्ट आपसे मैं खुद बात करूंगा। टेलीग्राम से अगर जुड़ जाइएगा वहाँ पे बातें होंगी, कमेंट में आप बोलिएगा, हर एक तरीके से मैं आपके लिए अवेलेबल रहने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हम बात करते हैं फिजिकल के लिए। फिजिकल में हो क्या रहा है, तो फिजिकल में सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि 1 दिसंबर वाले जो बच्चे गए थे, हाँ, दीपू सेंटर पे उसी दिन मुझसे बात हुआ, मैं बात किया था। वहाँ के जो अंदर की स्टाफ होते हैं, जो वही प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिससे बुलाया जाता है, जो वहाँ पे अलॉट होते हैं कि हाँ आपको इस सेंटर पे है, आपको यह काम करना पड़ेगा, उसके लिए रहते हैं। तो उनसे बात हुआ था तो बोले थे मतलब कि बच्चे सब आ गए हैं, बच्चे सब वहाँ पे पूरा जो दीपू सेंटर की मैं बात बता रहा हूं कि वहां पे क्या हुआ था, बच्चे सब कीबोर्ड को लेकर के आए थे। क्या कीबोर्ड, चलिए मेरा कीबोर्ड उधर, कीबोर्ड को लेकर के आए थे, उसके साथ ओटीजी बता रहे थे, वो सब मोबाइल में लगा करके अपना टाइपिंग कर रहे थे। मैं कहा हाँ यह तो बहुत सही है, बताओ अब कितने कितने दूर से बच्चे कैंडिडेट सब जा रहे हैं और अपने साथ साथ कीबोर्ड को ले जाना कितना मुश्किल होता है। इधर उधर मुड़ के कुछ भी हो सकता है, टूट सकता है। क्या बच्चे सब ले जा रहे हैं, इतना देखिए वहां पे जाने के बाद भी यह कर रहे हैं, टाइपिंग के लिए है। चलिए एडिशनल चीज है, वहां पे बच्चे सब अपना टाइपिंग वाइपिंग कर रहे थे। अब फिजिकल शुरू हुआ 1 दिसंबर को। अब 1 दिसंबर को क्या हुआ कि आपका टाइमिंग कितना था, कितने बजे से 8 बजे एडमिट कार्ड पे लिखा, लेकिन तो ज्यादा कैंडिडेट हो जा रहे हैं। अब भर्ती आ नहीं रही है। आर्मी का जो या आपका बीआरओ में लग रहा है, आरओ में लग रहा है, कहीं जेडआरओ में लग रहा है, वहां से क्या हो रहा है, भर्तियां आ नहीं रही है, पोस्टपोन हो जा रहे हैं। यूपी का आप देख लीजिए, चुनाव आने वाला है तो भर्तियां पोस्टपोन हो गई। अब उसके जितने बच्चे थे प्रिपरेशन करने वाले, नवंबर में जाएंगे तो उनका प्रिपरेशन फुल है, तो कहें कि उसका भरे तो उसी में चलते हैं, कुक में, सफाई में, अपहोल्स्टर में, क्लर्क में, जिनका हाइट नहीं वो क्लर्क में जा रहे हैं। तो उसमें जाने के बाद वो लोग क्या, वहां पे वो लोग भी जा रहे हैं, तो उससे इसके वजह से और ज्यादा भीड़ काफी बढ़ चुकी है। और SSC-GD वाले भी हैं। अब सभी लोग मतलब वहाँ पे जाना, असम राइफल वाले प्रिपरेशन किए थे जितने लोग, सभी लोग वहाँ पे जा रहे हैं। नौकरी का आपको पता ही है कि क्या हो रखा है माहौल इस समय, और कोरोना ऊपर से आ रहा है, ओमिक्रॉन वाला जो है आपका, देखिए। और आप घबराइएगा नहीं कि अब मेरा क्या होगा, मेरा भर्ती हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, कोरोना आ जाए, उसके लिए आप दिक्कत छोड़िए। आप पहले अपना रनिंग करिए, जो भी कर रहे हैं टाइपिंग करिए। अगर पर्सनल असिस्टेंट से हैं, कुक से हैं, और आप अगर अलग ट्रेड से हैं, आप अपने ट्रेड में जो भी रिक्वायरमेंट मांग रहा है उस रिक्वायरमेंट से आप अपना मेहनत करते रहिए, जितना आपसे हो पा रहा है पूरा आखिरी लगा दीजिए। तो वहां पे आपका एंट्री वाले पॉइंट पे मैं था। एंट्री वाले पॉइंट पे कितने बजे एंट्री हो रहा है, एडमिट कार्ड पे 8 बजे लिखा है। 8 बजे मतलब कि अब वही है कि अब जितने बजे लिखा रहेगा उतने बजे तो क्या हो, उसके पहले ही आप जाएंगे। तो उसके पहले 6 बजे से एंट्री चालू हो जा रहा है, क्योंकि बच्चे हैं अब उनको बैठाना है। जैसे दीपू का जो ग्राउंड है
दूर से रनिंग हो रहा है, मतलब उनको लेके जा रहे हैं पहले बस में बैठा करके, बस में बैठाने के बाद फिर वहाँ से रनिंग स्टार्ट हो रहा है। रनिंग का उनका ट्रैक कुछ ऐसे है ना कि उसमें रिपीट हो रहा है, जैसे कि सपोज दैट इस पॉइंट से शुरू हुआ, ऐसे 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 आ गए, यहाँ पे आ गए ना इस वाले पॉइंट पे, और शायद आपको न दिखे, यहाँ पे आने के बाद एक पॉइंट पे, फिर यहाँ के बाद इधर नहीं मुड़ना, यहाँ पे ब्लॉक कर देंगे, और हर एक स्टेप पे आपके प्रिसाइडिंग ऑफिसर लोग रहेंगे वहाँ पे, जो भी जवान तैनात रहेंगे वो बताएंगे कि आपको ऐसे चलना, और रोड पे ऐसे ऐसे मार्क व्हाइट कलर से बना हुआ है प्रॉपर जैसे हमेशा बनता है, और आपको टोकन इकट्ठा करना रहेगा जितना, मतलब कि अगर एक चक्कर जितने, मतलब आप उस राउंड का अगर एक पात आपको पड़ रहा है, 2 बार आपको लगाना है तो 2 टोकन मिलेगा, एक बार चक्कर लगाना है तो 1 टोकन मिलेगा, उसको रखना पड़ेगा आपको अपने पास। जब आप फिनिश वाले लाइन पे जाएंगे तो आपको वहां पे दिखाना पड़ेगा कि हाँ, तभी आपको माना जाएगा फिनिश है। जैसे 24 मिनट हो जाएगा वो बंद कर दिया जाएगा। हाँ, यहाँ पे आप आगे इस पॉइंट में टोकन मिल लेकर के फिर यहाँ से यहाँ पे आपका फिनिशिंग पॉइंट है। इस तरीके से कुछ कहाँ का, किस सेंटर का है, दीपू का है। तो पहले आपको बस में लेकर के बिठा करके जाएंगे, फिर उसके बाद जाने के बाद क्या होगा कि आपका रनिंग स्टार्ट होगा। और इसी के साथ मैं बात कर लेता हूँ प्रोटेस्ट। कुछ जगह पे एक सेंटर है, वहाँ पे प्रोटेस्ट बच्चे सब कर दिए थे कि क्या है, मतलब उसके बारे में आप लोग जानना चाहेंगे तो वहाँ पे एक्चुअली क्या हुआ था, जो लोग सेंटर पे गए थे, जो लोग वहाँ खुद गए थे, उन लोगों को खुद ही नहीं पता चला। क्यों? जितने लोग क्वालिफाई कर लिए उन लोगों को अंदर रोका गया आगे फर्दर प्रोसेस के लिए। फर्दर प्रोसेस में आपका क्या, सबसे पहले आपका जब गेट पे एंट्री करेंगे कौन कौन सा चीज मांगेगा, एडमिट कार्ड मांग रहे हैं। और मेरा जो नोटिफिकेशन वाला वीडियो देखे तो मैं में ये क्लियर कर दिया था कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी लगेगा। जो जो चीज उसमें बोला था वही सब चीज इसमें भी हो रहा है, कुछ हट के नहीं हो रहा है। क्योंकि मुझे पहले से ही इन्फॉर्मेशन मिला हुआ था कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म, जो जब फॉर्म को फिल किए थे पेमेंट कटाने के बाद, पूरा जो एप्लीकेशन फॉर्म मिला था बहुत लोगों को तो रिजेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि वो पूरा पेमेंट कटाने के बाद अपना चालान नंबर लिख करके प्रिंट नहीं किया था, फाइनल प्रिंट उनको नहीं मिलेगा। मिला है तो उन लोगों का तो कोई बात ही नहीं है, वो लोग आउट हो गए पहले ही। और आप लोग भूल करके जाइएगा मत, भगा दिए जाओगे और पूरा आपका जो भी आने जाने का फेयर किराया सब बर्बाद चला जाएगा। तो क्या हुआ कि वहाँ पे आपको क्या, एप्लीकेशन फॉर्म, एडमिट कार्ड और उसके साथ एक वैलिड प्रूफ ले आना है। और कोरोना वाला वही फॉर्मेलिटी के लिए है, बनवा लीजिएगा और टाइम ओवर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपका टिकट आपके साथ रहेगा, जो भी चीज़ रहेगा उनको खुद ही पता है। जैसे जो यूपी से मान लीजिए खलीलाबाद, मुजफ्फरनगर उधर से आ रहे हैं, या तो ऊपर सहारनपुर से आ रहे हैं, अब उनको जाना रहेगा वहाँ पे, तो कितना उनको टाइम लग जाएगा। बैठेंगे 27 को, उतरेंगे 30 को, तो उनका उसी में एक्सपायर हो जाएगा। तो उसके लिए आप दिक्कत मत लीजिए, बनवा लीजिएगा, वही चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब उसके बाद हम नेक्स्ट पे आते हैं क्या कि जैसा वहाँ से अभी देखिए टाइपिंग के बारे में मैं नहीं बता सकता हूँ अभी। क्यों नहीं बता सकता हूँ? क्योंकि अभी लड़के वहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं बिजी चल रहे हैं इस समय। अभी आज 2 तारीख है, तो 2 तारीख को उनका जो भी प्रोसेस होगा मैं आगे आपको अपडेट करते रहूँगा। और आप भी अगर कहीं से दूसरे चैनल से कहीं से भी अगर आपको मिलता है इन्फॉर्मेशन तो आप वहाँ से जा करके ले लीजिएगा। मैं ऐसा कुछ नहीं कहता हूँ यहीं से जुड़े रहिए और यहीं से सब कुछ मिलता रहेगा, नहीं। आप अलग अलग अपने सोर्स से भी इंफॉर्मेशन को लेते रहिए। अगर कोई भी कैंडिडेट है तो टेलीग्राम पे या मेल पे या कमेंट में बता सकता है कि उसका रैली डेट कब। आप लोग बताते नहीं, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन पूरा एकदम अपडेट चाहिए, तो कैसे हो पाएगा? आप लोग भी कुछ करिए। हाँ, तो अब उसके बाद मैं नेक्स्ट पॉइंट पे आता हूँ। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है कि टाइमिंग इन होने का ये खत्म हो गया। उसके बाद डॉक्यूमेंट में भी कवर कर लिया, डॉक्यूमेंट आपका कब होगा। और आपका क्या है कि हाइट, चेस्ट, वेट जो भी है वो आपका मेजर नहीं हो रहा है पहले। हाइट, चेस्ट, वेट बाद में भी मेजर हो रहा है, सुनने में आया। और क्या है कि आपका जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आगे का काम है, आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स का प्रतिलिपि मतलब जीरोक्स करा कर लेके जाइएगा। फोटो 10, 15, 20 जो भी है उसको लेते जाइएगा। यही सब है। उसके बाद आपका क्या है कि एक ग्रुप में एक ग्रुप जो बन रहा है उसमें कितने कैंडिडेट्स की रनिंग हो रही है, उसमें आपका अनुमानन मैं जब एप्लीकेशन वाला मैं वीडियो बनाया था तो जो रनिंग वाला कोई तो वीडियो बनाया तो उसमें मैं बताया नहीं था कितने कैंडिडेट्स का रनिंग हो रहा है। बाकी लोग
लोग बहुत बोल रहे हैं 60 बच्चे 70 बच्चे, कहाँ गए भैया 60-70 बच्चे वाले, क्योंकि जौहर वाले जब 2018 वाली भर्ती थी उसमें 600 लोगों को लगभग दौड़ाए थे। अब ये मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन था, मेरे साथ की गए थे दौड़ने के लिए और वो बता रहे थे 600 लोगों को लगभग छोड़ा था। मान लीजिए मोटा मोटा 500-400 लोगों को छोड़ा होगा, कितना नंबर ज़्यादा था। अभी मैं उस समय आके बोल देता कितने लोगों को दौड़ा रहे हैं, आप बोलते हैं उसमें 60 बोल रहे हैं 70 बोल रहे हैं और आप बोल रहे हैं कि इतना 400, तो जा करके देख लो कितने बच्चे 350 का बैच छूट रहा है। तो आप समझ सकते हो कि 350 लोग 300-350 लोग 200 लोग 100 लोग मिनिमम 100 लोग जा रहे हैं, मिनिमम 100 लोग जा रहे हैं। नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा है, जहाँ पे कुक के बार्बर के मोची मसालची और मसालची जितने भी हैं वहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा है। जब नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं तो वहाँ पे ग्रुप भी ज़्यादा छोड़ा जाएगा। तो ये आपका क्लियर होगा कितने कैंडिडेट्स एक बार में छोड़े जा रहे हैं। शूज पहन के दौड़ सकते हैं कि नहीं दौड़ सकते हैं, इट्स टोटली डिपेंड ऑन यू। अब जैसे इंफॉर्मेशन आएगा मैं बताऊंगा आपको। वैसे जो रोड है जहाँ अप डाउन है वहाँ पे मैं आपको बाद में बता दूंगा कैसे, बाद में क्या बता दूँ, वहाँ पे आपको कदम को छोटा छोटा लेकर के चलना और स्पीड को आप मेंटेन करके रखना। 12.5 किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार होती है उससे अबव ही हमेशा रखिएगा। ये मैं किलोमीटर जो गाड़ी की रफ्तार होती है ना मैं बता रहा हूँ उसके हिसाब से आप जान लीजिए 12.5 किलोमीटर प्रति घंटा से अबव, कम से कम 13 पे ले करके चलिएगा, उससे धीरे मत होइएगा। जहाँ पे चढ़ाना है वहाँ पे आप धीरे हो जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपको ऐसा लगेगा बहुत ताकत मैं लगा रहा हूँ लेकिन तो आपकी स्पीड कम होगी। जैसे आप ढलान पे जाएंगे ना आपकी बॉडी रोकने की कोशिश करेगी, आपको रुकना नहीं है वहाँ पे, मतलब कि आपका स्पीड को बनाने की वही पिछला वाला बनाने की कोशिश करेगी, लेकिन तो आपको आगे बढ़ते रहना, आपको तेजी से आगे के लिए और खींचते रहना है, गिरना नहीं है, वहाँ पे ध्यान देना है और लास्ट तक पूरा दौड़ना है। नहीं तो फिर आप भी आके बाहर चिल्लाओगे कि टाइमिंग कम मिला। अब टाइमिंग कम मिले या ज़्यादा मिले उससे फर्क नहीं है, आपको दौड़ को निकालना है। आप अगर आपकी दौड़ 20 मिनट में पूरा हो जा रहा है तो मैं आपको 99% बोल दे रहा हूँ कि निकल जाएगा। वो लोग जो प्रोटेस्ट किए थे एक्चुअली होता क्या है ना कि आप जिस ग्राउंड पे दौड़ रहे हो वो ग्राउंड ही कहीं छोटा निकल गया, 5 मीटर छोटा निकल गया, 10 चक्कर लगाया 50 मीटर उस तरीके से छोटा हो गया। और आप प्लेन पे दौड़ रहे हो उस पे आसानी है, ऊपर नीचे होगा मुश्किल हो जाएगा। शूज पहन लोगे ऑटोमेटिक टाइम कुछ लोगों का बढ़ जाता है, कुछ लोगों का घट जाता है, वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। मैं इस पर ज़्यादा कमेंट नहीं करना चाहता हूँ। अब ये सब हो गया इन्फॉर्मेशन, और जो भी बाकी इन्फॉर्मेशन में शाम तक या मिलेगा तो मैं आगे आपको अपडेट करते रहूँगा। वैसे मैं जब जाऊँगा तो आप सभी लोगों को पूरा A to Z वहाँ की हर एक चीज़ को मैं इंटरव्यू कैंडिडेट से करने की कोशिश करूँ। वैसे तो आपको पता है ज़्यादा लोग कैंडिडेट्स क्या करते हैं कि उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए पूछ दो तो नहीं बताते हैं। चलिए आप लोग क्या करिएगा, अपना जितने लोगों का अपकमिंग रैली आने वाली है, अगर आप लोग वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ अपना आप कमेंट में सिर्फ आकर के लिख देना कि मेरा इस तारीख को रैली है इतने। अब 26 मत लिख के छोड़ देना, 26 लिख के छोड़ देते हो, 7 लिख के छोड़ देते हो, 10 लिख के, अरे भैया किस 26 को, दिसंबर के 26 को, जनवरी के 26 को, फरवरी के 26 को, किस तो इसको पूरा लिखिएगा 26 दिसंबर हो गया, 2 जनवरी, 5 फरवरी, इस तरीके से लिख करके बताइएगा। और उससे अच्छा है कि आप डायरेक्ट आकर के टेलीग्राम @कैडेट हेमंत पे आकर के वहाँ पे आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च किया करिए और वहाँ से भेज दिया करिए। लिंक नहीं काम करता है, जो चैनल का लिंक है, चैनल का अगर लिंक नहीं काम करता तो आप क्या करिए, टाइप कर लिया करिए। यार बोलते खुल नहीं रहा है, जा करके नेशनल कोबरा कैडेट्स टाइप कर लिया करिए, या तो मेल ID nationalcobracadets@gmail.com जो कि हर एक वीडियो की स्क्रीन पे आता है, आप जा करके वहाँ से कमेंट कर सकते हैं। अब इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं। जय हिंद।